उनको आप ऐसा करें, लिप प्योरीफायर ला के दें, घर पर लगाएं, शुद्ध पानी, क्योंकि यही बच्चे फ्यूचर सचिन है। हैला, चलता हूँ, बाय। मुझे पता नहीं था कि करण जौहर के शो पर मुझे बुलाया गया है और वो पूछ रहा था, मैं जवाब मुझे एक्चुअली हिंदी नहीं आती है, तो मैं जैसा मैंने जवाब दिया तो मीडिया में काफ़ी हो गया, उसका बवाल मच गया। मुझे हिंदी नहीं आती है तो इस वजह से थोड़ा प्रॉब्लम हो गया मेरा, और मैं क्या कहूँ, अब मैं माफ़ी मांगता हूँ। सचिन ही बेस्ट है। अरे यू भी थोड़ा आगे आ जा, आगे। आ चीकू, थोड़ा पीछे जा, पीछे। ये मारेगा, उधर ही मारेगा। कैच आएगा, कैच। हाँ पांड्या, पांड्या ऐसा कर, इसके पैरों पे डाल, पैरों पे डाल डाल। आगे बढ़ के मारेगा ये, आगे बढ़ के मारेगा, मैं विकेट में मार दूंगा। अबे कहाँ देख रहा है? इधर देख ले, भूतनी के। वहां देख रहा है, वहां क्या देख रहा है? मैं यहाँ चिल्ला रहा हूँ, तू वहां देख रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका मुझे यहाँ पर बुलाने के लिए। और मैं कहूँगा कि अगर इसकी मिमिक्री आपको पसंद आती हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें और सब्सक्राइब करें इसके चैनल को, और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना। और अगर इसकी मिमिक्री आपको पसंद आती हो तो सर मेरा तो एक ही फंडा रहता था, अगर मैं फील्ड पर आया हूँ और सिर्फ मुझे क्या करना है कि मुझे सिर्फ छक्के और चौके मारने हैं। मैं रन नहीं ले पाता था, क्योंकि अगर बॉलर कोई सामने है, अगर बॉलर कोई भी सामने है, चाहे वो लंबा हो छोटा हो, अगर उसके हाथ में बॉल है तो मुझे बॉल को फील्ड के उस पार पहुंचाना था। ये मेरा टारगेट रहता था। इसकी वजह से सर मैं आउट भी हो जाया करता था। सर उन्होंने रखा है मेरा नाम चीकू, धोनी सर ने। और एक बार क्या हुआ कि उन्होंने बोल दिया, एक बारी उस पर स्टम्प माई पर उन्होंने बोल दिया एक बारी, तो तब से सब चीकू चीकू कहने लगे। और किसी को सेल्फी लेनी हो तो उसको ऐसे बुलाता है, चीकू तरह मुझे सेल्फी लेनी, जैसे पड़ोसी हूँ मैं उसका। हम अपने बचपन की बात करते हैं, जब हम बारिश में भी खेला करते थे, हल्की सी नमी आ जाती थी ज़मीन पर, लेकिन फिर भी हम बैट लेकर निकल पड़ते थे। और हमारे पास स्टंप नहीं होता था, और हम भैंस की टांगों का स्टंप बना लेते थे। और मिडिल स्टंप जो होता था वो भैंस की पूंछ होती थी, और भैंस की अगर पूंछ इधर हो गई, अगर बॉल लग गई उस पूंछ पर, तो फील्डर आउट माना जाता था। और अगर बीच में ही, मैच के बीच में ही अगर भैंस ने गोबर कर दिया तो उस गोबर को हम लोग हटाते नहीं थे, हम लोग मैच टाई कर देते थे। और क्योंकि हमारी चप्पलों में लिपट लिपट कर गोबर पूरे फील्ड पर फैल जाता था। अच्छा है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें बिना ना जाना।